ये है गेर। गेर सड़क छूट ही नहीं रहा है, पांचों गाड़ी बढ़ते ही जा रही है दोस्तों। हाँ, गेर छूट गया है भाई। और ये रोड है, ये मैं रोड को बना रहा हूँ। जैसा मैं कि रोड देख रहे हैं गैस, ये रोड ये लोलर धमराई से काट रही है अम्फर। आइए जो मैं इसको चलाता हूँ, वो भी बैक में। आइए देखिए दोस्तों, बैक में ये गाड़ी चल रही है, धमराई से काट रही है अम्फर। आइए दिखाते हैं आप लोग को, धमराई से काट रही है अम्फर।